हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर विजय आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आपको खांसी जुकाम हो, कफ कोल्ड हो, तो आपको किस प्रकार के फूड प्रोडक्ट्स को लेने से बचना चाहिए। तो सबसे पहला जो फूड प्रोडक्ट है वो होता है कैफीन लोडेड फूड प्रोडक्ट, जैसे कि कॉफ़ी और सॉफ्ट ड्रिंक्स। कॉफ़ी और सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर कैफीन की मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, और अगर आप ऐसे फूड प्रोडक्ट्स को लेते हैं तो इनकी डायूरेटिक प्रॉपर्टी होने की वजह से ये सभी प्रोडक्ट्स हमारे शरीर के अंदर से वाटर कंटेंट के लेवल को कम कर देते हैं, और जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर बलगम बनता है उसको गाढ़ा कर देते हैं। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर जो म्यूकस आपका बनता रहता है एलर्जी के दौरान, उसको थिक कर देते हैं। तो आपको ऐसे फूड प्रोडक्ट्स को लेने से बचना चाहिए जब भी आपको खांसी जुकाम हो तब। दूसरा जो फूड प्रोडक्ट है वो होता है नेचुरली हिस्टामिन रिच फूड प्रोडक्ट्स, जैसे एवोकेडोस, मशरूम, स्ट्रॉबेरीज, फर्मेंटेड फूड प्रोडक्ट्स और विनेगर और ड्राई फ्रूट्स एंड नट्स। इनके अंदर नेचुरली हिस्टामिन की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अगर खांसी जुकाम के दौरान आपने इनको लिया तो इनकी ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि ये आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में म्यूकस का फॉर्मेशन बढ़ा देंगे। बहुत ज़्यादा म्यूकस का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाएगा, उसकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है। नेक्स्ट फूड प्रोडक्ट है आपका मीठा, यानी शुगर स्वीट्स एंड शुगर कैंडीज़। इनको भी आप लेने से बचें जब भी आपको खांसी जुकाम हो, क्योंकि इन प्रोडक्ट्स को लेने के बाद में इनकी इन्फ्लामेटरी क्वालिटी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर रेडनेस, पेन और स्वेलिंग क्रिएट करती है, जिसकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है। मीठे की वजह से जो इन्फेक्शन फाइटिंग सेल है, यानी कि जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, उनके फंक्शन में कमी आती है, और साथ में आपका इम्यूनिटी का स्तर भी गिर जाता है। तो आप खांसी जुकाम के दौरान मीठे को अवॉइड करें। इसके अलावा दोस्तों, आपको फैटी फूड, फ्राइड फूड और जंक फूड को लेने से बचना चाहिए, क्योंकि इनके अंदर जो ऑयल होता है, जो फैट होता है, उसकी वजह से आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा म्यूकस का फॉर्मेशन होता है, और जिसकी वजह से आपको चेस्ट में कंजेशन और कफिंग की शिकायत बढ़ सकती है। दोस्तों, कुछ लोगों में मिसकंसेप्शन होता है कि अल्कोहल लेने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अल्कोहल लेने की वजह से इसकी डायूरेटिक प्रॉपर्टी आपकी बॉडी के अंदर वाटर लेवल को कम कर देती है, जिसकी वजह से म्यूकस जो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में बन रहा है वो थिक होना शुरू हो जाता है, और आपको चेस्ट में कंजेशन और स्टफी नोज फील होता है। तो आप कफ कोल्ड के दौरान अल्कोहल भी लेने से बचें। कुछ उपाय मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा म्यूकस का प्रोडक्शन हो रहा है, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, तो उस वक्त आप क्या घरेलू उपाय करें। दोस्तों, सबसे पहले आप गर्म पानी का सेवन करें। गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालें। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक डालें और उससे गार्गल करें आप सुबह शाम। इसके अलावा गर्म पानी ही आप पिएं। गार्गल करने से जो आपका म्यूकस बन रहा है, वो जो थिक म्यूकस है वो डाइल्यूट होकर के आपके स्टमक में चला जाता है, और वहाँ पर जो HCl होता है और डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं वो इसे न्यूट्रलाइज कर देते हैं। इससे आपको काफ़ी आराम मिलता है। और इसके अलावा आप अगर नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप चिकन सूप का यूज़ कर सकते हैं, चिकन सूप ले सकते हैं, उससे भी काफ़ी आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा आप हाइड्रेटेड रहें, काफ़ी अच्छे से पानी पिएं, अच्छे से स्लीप लें, तो आपका खांसी जुकाम जल्दी ही चला जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और नीचे दिए गए बेल आइकन को आप ज़रूर दबा दें ताकि हमारी अपकमिंग वीडियोज़ आपको मिलती रहें। इसके साथ मैं विदा लेता हूँ। थैंक यू।